भारत विरुद्ध ऑस्ट्रेलिया मैच से पहले बारिश शुरू, बिगड़ सकता है खेल। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आप अगर भारतीय टीम को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज भारत का मैच है और बारिश शुरू हो चुकी है। ऐसे में मैच होंगी या नहीं होंगी इस बारे में जानते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीमें वर्ल्ड कप 2019 के बेहद अहम मुकाबले में एक दूसरे का सामना करने के लिए तैयार हैं। 5 बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया और 2 बार के विजेता भारत के बीच ये मुकाबला द ओवल मैदान पर खेला जाएगा। इस मैदान पर भारत ने सबसे पहला मैच 1936 में खेला था। ये भारत का दूसरा इंग्लैंड दौरा था। इस दौरे पर भारत पहला मैच 9 विकेट से हार गया था। इसके बाद तो मानो हार की झड़ी लग गई थी। 82 साल हो गए। टीम इंडिया यहां कुल 12 मैच खेल चुका है, जिसमें से सिर्फ एक बार जीता है। भारत ने ओवल पर इकलौता मैच 1971 में जीता था। तब टीम इंडिया की कमान अजीत वाडेकर के हाथ में थी। भारत ने वो मैच 4 विकेट से अपने नाम किया था। इस जीत के हीरो चंद्रशेखर थे, जिन्होंने इस मैच में 10 विकेट लेकर टीम को जीत दिलाई थी। जहां सभी क्रिकेट प्रेमियों की नज़रें इस मुकाबले पर टिकी हुई हैं, वहीं यहां के मौसम पर भी लोगों की निगाहें जमी हुई हैं। वो इसलिए क्योंकि इस मैदान पर मौसम का मिजाज बदल गया है। लंदन में मौके बेमौके पर बारिश का खेल जारी है। ऐसे में भारतीय टीम भी इससे अछूती नहीं। भारतीय टीम के अभ्यास मैच पर भी बारिश का गहरा असर पड़ा है। इस टूर्नामेंट में एक मैच बारिश के चलते रद्द भी हो चुका है। अब ऐसे में मैच शुरू होने से पहले कुछ वक्त बचा है, लेकिन बारिश का मिजाज अभी कायम है। अब देखते हैं आईसीसी इस पर क्या फैसला लेती है। ऐसे में सभी उम्मीद यही करते हैं कि इस मैच में बारिश का खलल न पड़े। अगर ऐसा हुआ तो एक बेहद रोमांचक मुकाबले से दर्शकों को महरूम रहना पड़ सकता है।